कारखाने का। दिन भर सारा दिन कंपनी चालू रहता है, कारखाना, इसलिए आवाज़ नहीं आता है। वीडियो भी क्या बनाए, एकदम आवाज़ आता है, इसलिए नहीं सुनाई पड़ता है। प्रियंका, इधर आओ। प्रियंका नहीं आ रही है अब दिखा रही हूँ। इधर में पूरा सामान वामान पड़ा हुआ है, सब कचरा वचरा रखा हुआ है, इसलिए सब बंगाल उंगाल सब सेट कर देता है, इसलिए आवाज़ नहीं आती है। क्या बताएं, कितना सब फ्रेम व्रेम डिब्बा उब्बा रखा हुआ है, सब पूरा सामान सब रखा है, पूरा एकदम पर्सन करके रख देती। कितना डिब्बा उब्बा सब सामान सामान सब रखा हुआ है, पूरा डिब्बा डिब्बी एकदम अंधेला होने ही वाला है। बस जा रहे हैं खाना वाना बनाने के लिए। प्रियंका को ये बैठी है, प्रियंका चल खाना वाना बना लेते हैं। कंपनी थोड़ी देर में बंद होगी तो